अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, 10 सवालों में से 8 सवाल सही करके दिखा दो। अगर 8 सवाल सही कर दिए तो आप पढ़ाई कर रहे हो, वरना टाइम वेस्ट कर रहे हो। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको मिलेंगे 3 सेकंड और सभी के आंसर आप मेरे कमेंट बॉक्स में देंगे। ये साइंस के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, पदार्थ का परमाणुक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था? ए रदरफोर्ड, बी जॉन डाल्टन, जे थॉमसन, डी नील्स बोर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी जॉन डाल्टन। चलिए अगला क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक का आकार होता है? ए 10⁻⁻5, ए बी 10⁻⁹, सी 10⁻⁻19, 10, डी 10⁻⁻15। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 10⁻⁻15। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? ए इलेक्ट्रॉन, बी न्यूट्रॉन, सी न्यूट्रॉन, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी न्यूट्रॉन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सबसे सही निर्धारित करता है? ए प्रोटॉनों की संख्या, बी प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ए सी आयनों की संख्या, डी न्यूक्लियॉनों की संख्या। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, जल्दी बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा 4 के ए प्रोटॉनों की संख्या। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं? ए प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन, बी इलेक्ट्रॉन एवं कण, सी प्रोटॉन एवं इलेक्ट्रॉन, डी इलेक्ट्रॉन एवं न्यूट्रॉन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 5 के ए प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन। छठा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है? ए इलेक्ट्रॉन, बी प्रोटॉन, सी न्यूट्रॉन, डी इनमें से कौन नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी न्यूट्रॉन। अगला क्वेश्चन है, परमाणु में कौन से मूल कण समान संख्या में स्थित होते हैं? ए प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन, बी इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन, सी न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन, डी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन वो न्यूट्रॉन। जल्दी बताएं दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन। अगला क्वेश्चन है हमारा, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन का इसका सफलतापूर्वक निर्धारण किसने किया था? ए थॉमसन, बी मिलिकॉन, सी रदरफोर्ड, डी कूलॉम। जल्दी बताएं दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 8वां के 8 नंबर के बी मिलिकॉन। अगला क्वेश्चन है हमारा 9, इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? ए बी सी या डी। इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा 9 के सी। हाँ तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन था 9 के ए इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? ए बी सी या डी। तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 9 के ए। अगर आपने गलत मारा होगा तो इसको सही कर लीजिए, 9 के ए होगा, ठीक है। और चलते हैं 10वें क्वेश्चन पर, रदरफोर्ड के प्रकीर्णन परीक्षण ने किसकी मौजूदगी को सिद्ध किया? ए ऑप्शन बी, ऑप्शन सी या ऑप्शन डी। जल्दी बताएं दोस्तों, टाइम नहीं है हमारे पास। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। हाँ तो दोस्तों आप मेरे कमेंट बॉक्स में बताएं आप लोगों ने 10 में से कितने सही किए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी, जो क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो आप इसको अपने फ्रेंड के पास शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।